वालेकुम भाईजान, आप देख सकते हैं ये 5 मादियाँ हैं। 2-3 माह की क्रॉस हैं। ये जो पहले नज़र आ रही नागरी और एक दूसरी नागरी डब्बी, और 3 हैं 2 माह की। आपको एक एक दिखाते हैं। नागरी को छोड़ें भाईजान, ये देखें माशाल्लाह, इसे कहते हैं चीज़। माशाल्लाह आउट क्लास चीज़ है भाई, माशाल्लाह। इसको भी छोड़ दें। माशाल्लाह आउट क्लास चीज़ है भाईजान, माशाल्लाह। ये 2 माह की क्रॉस है। कानों की लेंथ चेक कर, वाइट आई, बहुत प्यारी चीज़ है भाईजान। इसको भी छोड़ दे भाईजान, माशाल्लाह चीज़ देखें भाईजान, आउट क्लास चीज़। इसको भी छोड़। ये नागरी, ये भी देख सकते हैं। ये भी भाईजान 2 माह की क्रॉस है भाई, नागरी का माशाल्लाह। ये मक्खी चीनी में माशाल्लाह पौड़ा इसका देखिए, ये भी 2 माह की क्रॉस है। चलो छोड़ें इसको भाईजान आप देख सकते हैं माशाल्लाह। इससे बोलते हैं amrsari बीतल में नागरी। माशाल्लाह आउट क्लास चीज़ें भाईजान, माशाल्लाह। 5 की 5 मादियाँ, और तकरीबन 2-3 माह की क्रॉस है, और 2 माह की क्रॉस है। 2 माह की क्रॉस है भाईजान, माशाल्लाह। चीज़ों की क्वालिटी देखें भाईजान, इससे कहते हैं amrsari बीतल में। माशाल्लाह आउट क्लास चीज़ें भाईजान। 2-3 माह की क्रॉस है, और बकाया 2 माह की क्रॉस है। माशाल्लाह आउट क्लास चीज़ें भाईजान।